जंगल के दिल की गहराइयों में एक मुतहर्रिक कारवां तंग रास्तों के साथ सफर कर रहा था, जो कीमती सामान लेकर एक दूर दराज गांव के लिए मकसूद था। गैर मुल्की परिंदों और सरसराहट के पत्तों की आवाज़ों ने इस मुहिम जोई के सफ़र का पस मंज़र फराहम किया। जैसे ही कारवां घने पौधों की गहराई में दाखिल हुआ, एक चालाक चूर साए में मलबूस हमला करने की साजिश की। चुस्ती और जंगल के खुफिया रास्तों के इल्म से आरास्ता चूर कीमती खजानों को लूटते हुए बगैर किसी तवज्जो के काफिले में घुसने में कामयाब हो गया। चूर को पकड़ने और चोरी शुदा सामान को दोबारा हासिल करने के लिए पुरज़्म कावी ने ट्रैकर्स और शिकारियों की एक छोटी लेकिन हुनरमंद टीम को इकट्ठा किया। जंगल में पीछा करना अक्ल और बका का इम्तिहान बन गया। कावी के शदीद हवास ने उसे चूर की तरफ से छोड़े गए बारीक सरागों पर अमल करने की इजाज़त दी। टूटी हुई टहनियाँ, बेहोश कदमों के निशानात और कभी कभार चोरी शुदा खजानों की झलक अंडर बुश में छुपे हुए थे। जैसे ही ताक़ुब सामने आया, ऐसा लगता था कि जंगल एक शदीद तवानाई के साथ जिंदा हो गया है। बंदरों ने ऊपर चहचहाना अपने दरमियान घुसने वाले को खबरदार किया। कावी और उसकी टीम ने चूर को इंसाफ के कटहरे में लाने की उजलत से काम लिया। चूर अनथक ताक़ुब से आगाह महारत से कावी को जंगल की भूलभुलैया वाली पगडंडियों से गुजरता हुआ झूठी पगडंडियां छोड़ता रहा। इसके बावजूद कावी की विजदान ने इसकी बेरारवी से परहेजगार मुजरिम की तरफ रहनुमाई की। पीछा का उरूज एक छुपे हुए आबशार के करीब हुआ, जहां चूर ने एक मायूस कुन मौक़िफ़ इख्तियार किया। एक कशीदा शोडाउन में कावी का सामना सायादार शख्सियत से हुआ, जो चोरी शुदा खजानों से घिरी हुई धूप में चमक रही थी। एक सख्त जिदोजहद शुरू हुई, सरसब्ज पौधों के दरमियान से बनी और जंगल की आवाज़ों से गूंज रही थी। कावी का अज़्म और इलाके का इल्म फैसला कुन अवामिल साबित हुआ। एक हिसाबी अक़दाम के साथ उसने चूर को पीछे छोड़ दिया और चोरी शुदा कारवां के खजाने को महफूज कर लिया। जैसे ही जंगल खामोश हुआ, कावी फतेयाब हो गया, चूर पकड़ा गया और चोरी का सामान बरामद हुआ। काफिले ने अपना सफर जारी रखा और गांव अपने कीमती सामान की वापसी का मुंतजिर था। कावी, जो अब एक मकामी हीरो है, ने जंगल के खामोश मुहाफिज के तौर पर अपना किरदार जारी रखा, इस बात को यकीनी बनाते हुए कि इसके राज उन लोगों से महफूज रहें जो उनका इस्तेहसाल करन।